हेलो गाइस, फिर से एक नए टॉपिक में तुम्हारा सबका भी स्वागत है। ये डिस्कवरी 125 देख सकते हैं। 125 यानी कि BS4 गाड़ी। ये गाड़ी में एक प्रॉब्लम आया। ये प्रॉब्लम क्या था? ये गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करी, लेकिन सॉल्व नहीं हुआ। सॉल्व नहीं होने के बाद एक मेरे पास कॉन्टेक्ट नंबर देखो भेजिए मुझे। कॉन्टेक्ट नंबर कर ले को आए, गाड़ी देखा, चेक करा। टैपेट साउंड आ रहा था इसमें। टैपेट साउंड आ रहा था, गाड़ी है ना। खोल को चेक करता हूँ, वो कस्टमर को भेजा। गाड़ी खोला, खोले तो यानी कि पूरा प्रॉब्लम मालूम हुआ इसका क्या प्रॉब्लम है वो को। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम सॉल्व करने के वास्ते क्या क्या डाली, प्रॉब्लम है क्या मेन, वो तुम ना पूरी भी जानकारी दे दूँ मैं। देखो, 2 रैकर नवी डाली, टाइमिंग चेन नवी डाली, क्लच प्लेटा का नवे डाली। क्लच प्लेटा पूरे जल को हार्ड होगी, यानी कि बेल्ला ओरिजिनल डाली, MK के क्लच प्लेटा डाली इसमें। देख सकते हैं तुम्हें, ये गाड़ी राइस भी हो रही थी, गाड़ी भाग रही भी नहीं थी। अब इसका मेन मकसद क्या है वो भी तुमने दिखा दो। मैं बल्ला की गाड़ी में तुमने दिखाया था, वाल स्प्रिंग कम से रस डाले तो तुमने है ना टैपेट साउंड टिकता नहीं होगा। वो रीज़न इसमें भी आया। सो 25 नंबर को बोर भी करेंगे गाड़ी, देख सकती हैं तुम्हें, बोर भी करा को है। इसमें TP की पिस्टिन है, शायद TP की पिस्टिन है। आयल गेल क्या भी पीरी नहीं, प्लग भी वाइट है, प्लग भी वाइट है, देख सकते हैं। मैं एक खोल को रखा था ना मैं, वो जैसी आयल पड़ को जरा कच्चा हो गया गाड़ी में, कहीं की गाड़ी में आयल गेल क्या भी कम हो रहा नहीं। ये रीज़न फॉल्ट क्या है तो टैपिट साउंड एक ही चाह रहा था। अब तुम ना इसका साउंड दिखा दो मैं तुम ना, इसका प्रॉब्लम क्या है वो देखो। ये स्प्रिंग उल्टी डाली, ये देखो सीधी डाली। एक रीज़न करी सुनो, ये प्रॉब्लम ये मालूम रह चले होता वत्तेज मालूम होता। सो और इसमें कोशिश भी करी, सो रैकरान सब डाली रैकरान वाले तभी प्रॉब्लम है ना सॉल्व नहीं हुआ। देखो एक बार दिखा दो तुम ना, ये देखो, ये ज़्यादा ओपन है सो पोर्शन है ना, इसमें करंट डाली, ये पॉइंट का मार्क भी दिख रहा तुम ना। इसमें देखो, ये है ना उल्टी सीधी डाली स्प्रिंग्स, ये स्प्रिंग वो जैसी टैपिट साउंड नहीं टिक रहा था इसमें। वो जैसी उन्होंने है ना 1-2 दिन लेट होंगे मुझे वो साउंड नहीं आना गने सी। मैं ये वीडियो कर को डाल रहा हूँ तुमना भी शायद ऐसा कंफ्यूज होना को डालने में, देख को डालो। इंजन साउंड अच्छा रहता, एक सी एक एक सी एक एक सी एक है ना, प्रॉब्लम बढ़ती जाती है उसमें। हाँ, वो जैसी कस्टमर भी ख़राब होता, वो जैसी बोल रहा हूँ। सो देखो, अब इसमें हेड खोल तो मैं एक खोलता था हेड में, ये तुमने एक वीडियो कर को डाले तो तुमना भी एक सोल्यूशन रहता, देखे तो तुमना भी मालूम होता करने की बात को मैं डाल रहा हूँ। ये हेड ओपन करता हूँ, ओपन करके वाल गिरा क्या तो भी जाको ही गया को वो भी चेक करता हूँ। अब की तो स्प्रिंग एक सीधी डाल को बाद में और क्या तो भी प्रॉब्लम हुआ तो भी अब मेरे कन ले लेंगे तो प्रॉब्लम पूरा प्रॉब्लम सॉल्व होना वो जैसी खोल को चेक कर को मेरे खुद से क्या भी प्रॉब्लम नहीं होना। ये खोल को बाकी का अपडेट भी तुम देता हूँ। हट के वाल स्प्रिंग ओपन करा, वाल स्प्रिंग ओपन कर को गाइड चेक करा मैं। इसमें देखो एक गाइड ओके है, प्ले नहीं है ये, देख सकती ये गाइड, ये वाल ओके है। तुम ना दूसरा वाल दिखा दो मैं तुम ना, ये पूरा देख सकती हूँ तुम्हें, इतना हल रहा है ये, मेरे सर्विस में पहली बार देख रहा हूँ मैं इतना हल रहा गाइड देखो। ऐसे ऐसे कमा वाले हैं, बोलने नहीं हो रहा वैसा, क्या बोलना उनको, अल्फाज ही नहीं है मेरे पास। देखो बोर कर डाली गाइड, सैलेंसर सर का गाइड है ना, छोटे वाल का गाइड हर हमेशा ज़रा प्लेयर था, प्लेयर आता तो ज़रा कंप्रेशर है ना उसमें, क्या भी नहीं है। और गैसकेट भी देखो लोकल डाली गैसकेट इसमें, और पूरे कैम शाफ्ट की बेरिंग भी लगा जागो ही इसमें, देख सकते हैं। पूरे कैम के बेरिंग भी प्ले है, ये 2 साइड के प्ले है, एक साइड के नाम है, देख सकते हैं तुम्हें। ऐसा काम करे तो कौन भी कस्टमर है ना गाड़ी से नफरत करने लग जाता, और सट को नवे गाड़ी लेता होता कस्टमर है ना। और परेशानी होता सुनिए, नवी गाड़ी लिया तो भी अब आपके गाड़ी में BS6 गाड़ी में तो बहुत ज़्यादा सा वायरिंग का प्रॉब्लम बल्ला का निकलता, पेट्रोल मेंटेनेंस करना बल्ला का रिस्क है। देखो ऐसा कौन तो भी पक्का काम करने वाला रहा तो 1-2 बार है ना छोटे मोटे काम में फर्क ले डालना तुम्हें, अच्छा काम वाला है पैसा काम वाला है नहीं होगा कर ले को, छोड़ो तो गाड़ी है ना
पक्का चलती हैं। ये आधे हकीमा के पास छोड़े तो है ना, ये और गैरेज का नाम सुने तो तुम्हें कौन करेंगे, तो शौक हो देंगे कि मेरे ख्याल से तुम्हें आइडियल गैरेज में करें सो बिलाल कंपाउंड में ये ऐसे काम सब करती हैं। छोकरदान करीं से रहना है शायद उन्होंने कौन भी देखे नहीं रहना है, देखेंगे। बाकी का सामान ले लगा का अपडेट भी दे दूँ मैं तुमना। इसका हेडका का वाल गाइड दला को ये मेरे ख्याल से वाला भी घटको गई ना शायद है, नवे दाली वाला है नो, वाला भी घटको गई को दिख रहा मुझे, देखेंगे फटाफट हुआ सोता काम में क्या भी लिटिगेशन नहीं होना, क्या भी प्रॉब्लम नहीं होना, पूरा देख कर रेडी करेंगे। साउंड भी सुना दो मैं तुम ना, यानी कि रात को है ना छोटा प्रॉब्लम रहना बोल को खोला मैं कैम के बेरिंगा गिरिंगा गई रंगा आपको गए तो अंदर है ना, ये पिक्चर है इसमें, देखेंगे फटाफट फिट कर को बाकी का स्टार्ट कर को भी थोड़ा सामान लगा को भी अपडेट देता हूँ मैं। गाड़ी का आइटम पूरा ले ले को दिखाता हूँ। देखो यह को क्लच प्लेट, हाँ ये ओरिजिनल एंडोरेंस के नहीं मिलने से ये भी अच्छे आती इनको को दी ऑटोमोबाइल से ले, ये मेरे ख्याल से ओरिजिनल के करीब वो टिपी सेम है, लेदर भी अच्छा है इसका। क्लच प्लेट हाँ ये डाल रहा हूँ, ये देखो ये आपको स्टील प्लेट, हाँ ये आपको ऑयल फिल्टर, ये आपको झटके वाल के ऑयल सिला, ये आपको पैड, हाँ ये आपको टाइमिंग चेन, ये आपको कैम शाफ्ट के बेरिंग, हाँ बाद में यहाँ को डीसी किट, ये आपको कैम के बेरिंगा दिखाया था मैं, कैम के बेरिंगा बल्ला के प्ले ही को। ये देखो वाल है ना लोकल वाला नली है इसमें, ये वाल है ना इतना थिकनेस मोटा नहीं आता इसका, बहुत बारीक आता। देखो ये आपको इसके वाल, हाँ देख सकते हैं तुम्हें वाला ओरिजिनल बहुत ज़रा मीडियम हिसाब का आता है इसका। तुम ना वाल का गाइड दिखा दो मैं, देखो वाल का गाइड चेंज करी हूँ, ये भी देख सकते हैं तुम्हें वाल का गाइड, ये आपको पुराना गाइड है, ये देखो नया गाइड। अब इसका प्ले दिखाता हूँ मैं तुम ना, ये देख सकती प्ले, जर्रा भी प्ले नहीं है इसका ना। स्ट्रोक दिखाता था मैं, हाँ ठीक है, तो मेरे पास छोकरा नहीं रहने से मैं यहाँ का प्ले दिखाता हूँ इसके लिए तुम ना, देख सकती हैं तुम्हें प्ले नहीं है इसमें, यानी कि पूरा सामान पूरा ले लेता हूँ, पूरा आइटम भी धो कर क्यों देख सकती हैं तुम्हें, पूरा आइटम भी धो कर क्यों पूरा बॉडी गिड़ी पूरी वॉश करी हूँ, फिट कर को तुम ना साउंड भी दिखा दूँ इसका कैसा आता होगा। गाड़ी है ना डिलीवरी दिया था 15-20 दिन गाड़ी चला को टैपेट लूज होता ले लेगा बोल को, फाइनल का वीडियो नहीं करा था मैं, इसका साउंड भी नहीं सुना था। गाड़ी पूरी ओके हुई, चला को भी ले ले गई गाड़ी, इंजन साउंड भी तुमने दिखा दूँ पूरा प्रॉपर ओके है, क्या भी प्रॉब्लम नहीं है। देखो इग्निशन ऑन करता हूँ, सर राइस करेगा गाड़ी केटर का साउंड आता है इसमें। गाड़ी में ये आइडियल गैरेज में काम करे थे गाड़ी है, लेकिन उनके पास 2-3 बार करे बाद भी सर्टिफाइड नहीं हुए थे उन्होंने, अच्छा काम हुआ को। उसके बाद से एक गाड़ी में पल्सर कर को देख गया था उन्होंने, है ना मेरा कॉन्टैक्ट नंबर देखो, गाड़ी है ना लेकर छोड़े थे प्रॉपर ओके हो गई गाड़ी भी। कस्टमर को पूछा 5.5 किलोमीटर माइलेज आ रही गए थे, 125 गाड़ी सीसी देख सकती हैं तुम्हें। हाँ मेरा काम अच्छा दिखा तो लाइक करो, शेयर करो, हुआ तो सब्सक्राइब करो, पार्टी को भी डाल दूँ वीडियो है उन्हें भी देखता, देखेंगे फटाफट। दूसरे टॉपिक में ज़रूर तुम्हारे साथ मुलाकात होती इंशाअल्लाह।